क्या आप जानते हैं रेड ट्रेन और ब्लू ट्रेन के बीच में क्या डिफरेंस होता है और दोनों में से कौन सी ट्रेन ज्यादा सुरक्षित है? चलिए जानते हैं। बता दें कि कई लोगों को लगता है कि इन ट्रेनों में सिर्फ कलर का ही फर्क होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये दोनों ट्रेन के डब्बे अलग अलग जगह पर बनाए जाते हैं और इनमें अलग अलग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। ब्लू वाले ट्रेन के डब्बे बनते हैं चेन्नई में और लाल वाले ट्रेन के डब्बे बनते हैं पंजाब में। और इन दोनों ट्रेन में सबसे बड़ा फर्क ये है कि जो ब्लू वाले डब्बे हैं उनमें इस्तेमाल होता है ड्यूअल बफर सिस्टम, जिसमें इस तरह से दो डिब्बों को जोड़ा जाता है। और यही वजह है कि जब ब्लू वाली ट्रेन का एक्सीडेंट होता है तो डिब्बे एक दूसरे पर छड़ जाते हैं और वही रेड वाले ट्रेन के डिब्बे में सिंगल बफर सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। इसी वजह से रेड ट्रेन ब्लू के मुकाबले